अल्लाम नाजीन लिटिल हेल्थ और बेटर लाइफ से आपका मेज़बान यूट्यूबर सोशल एक्टिविस्ट चौधरी फवाद नाजीन आज हम एक मरतबा फिर यू सी नाइन में मौजूद है पी एस एटी एट जबकि एन ए टू थर्टी सेवन और एन ए थर्टी सेवन में माशाला हमारे खान साहब ख़ुद यहाँ से एलेक्शन जो है वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं और अलहदिल्ला आज उन्हीं की आवाज़ के ऊपर कुछ वॉल्टियर्स ने जो कि पीटीआई से ताल्लुक़ रखते हैं उन्होंने सैलाब जदगान के लिए एक रिलीफ़ कैम्प कायम किया है नाजी जैसा कि आपको पता है कि बलूचिस्तान नारायण कागान कलाम और अंदरून सिंध में जिसमें सखर बदीन नवाबशाह और खैरपुर शिकारपुर तकरीबन नाज्रीन गाँवों के गाँव देहात के देहात तबाह वर्बाद हो गए मकान तबाह हो गए लोग अपनी नकल मकानी करने पर मजबूर हो गए नाजीन मुझे भी कुछ ही देर पहले काफ़ी दोस्तों के फ़ोन आए जिन्होंने यहाँ तक कहा कि फवाद भाई कुछ सैलाब जदगान नकल मकानी करके कराची जो है वो पहुँच गए नाजी जब नक़ल मकानी का नाम आता है तो उसका मतलब है पीछे कुछ भी नहीं रहा नाजीन सोशल मीडिया हमारा भरा पड़ा है हर एक चीज़ फुटेज वहाँ पर मौजूद है आप फेसबुक पे आ चेक कर सकते हैं तो नाजीन कुछ दोस्तों ने यहाँ पर रिलीफ़ कैंप कायम किया है उन दोस्तों उन माओं उन बहनों के लिए उन बुज़ुर्गों के लिए उन बच्चों के लिए जो कि जिन जो घर से बेघर हो गए हैं स्कूल भी जाया करते थे अब पता नहीं कब जाएंगे घर हुआ करता था भले झोंपड़ी से ही घर होता था कहते हैं अगर झोंपड़ी हो तो वो महल कहलाती है लेकिन जब आपकी झोंपड़ी ना रही तो फिर आप कहाँ जाएंगे नाजीन उन घर से बेघर लोगों के लिए कुछ दोस्तों ने यहाँ पर कैब रिलीफ कायम किया है आइए इनसे हम बात भी करते हैं और आपको दिखाएंगे कि किस जोश वलवले से किस आज़म से ये किस नेक कॉस को लेकर चल रहे हैं उम्मीद करता हूँ कि आपको भी इन शे हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहेगी और आप यहाँ पर पहुँच के इनशाला ये जो आपको मैं थोड़ा सा एड्रेस इसका मैं बता दूँ ये यूनिवर्सिटी रोड से भी ये लिंक रोड आ रहा है मलिर गेट की तरफ़ जा रहा है इसको कहते हैं खावर शहीद चौक ये वहाँ पर पीटीआई की जानब से ये जो है ये कैंप रिलीफ कायम किया गया है सैलाब जदय के लिए तो आइए यहाँ पर जो बैठे हुए हैं जो लोग जो यहाँ पे जो इस वक्त जो काउंटर पर मौजूद हैं तो उनसे हम बारी बारी करके उनसे हम बात करते हैं <स्याने> तो तो <स्याने प्रथिए> तो असलकुमेक अंकल आपका नाम सैयद मोहम्मद तैयब अंकल बताइएगा कि माशाल्लाह से तो पहले तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि अलमदिल्ला आप लोगों ने थिंकिंग की सोचा आप लोगों ने क्या कहना चाहेंगे सैलाबदान के लिए क्या हमारे व्यूवर्स को क्या पैगाम देना चाहिए यार बात यह हमारे चेयरमैन साहब की ख्वाहिश के मुताबिक हम ये काम कर रहे हैं चेयरमैन साहब ने हमें गो हेड दिया उसके बाद हमने ये कैंप वैम्प लगाए हैं और उसके अलावा भी इंसानी हमदर्दी की बात है वो बेचारे किस मुसीबत में रह रहे हैं तो हम कोशिश कर रहे हैं जो हम लोग कर सकते हैं इस इन लोगों के लिए करें अपने पास से भी करें लोगों से तर्जना लेके भी करें तो इन श्लो अल्लाह ताली की ज़ात से उम्मीद है कि बहुत अच्छा हमारा रिजल्ट जाएगा अजीन थोड़ा सा आपको दिखा भी चलें यह अलहमदल अपनी मदद आपके तहत कुछ वॉल्टियर्स हैं अलहमदिल्ला यहाँ पर आके कुछ कपड़े भी दिए हैं इनको कुछ पानी की बोतलें पहुँचाई हैं आटा मौजूद है यहाँ पर और यहाँ पर जूसा डब्बे हैं बिस्किट वगैरह हैं ये सब जो हैं सैलाब जदगान के लिए जाएंगे जो कि बेचारे बेर व मददगार हैं इस वक्त जिनको इस सामान की अशद ज़रूरत है हम और आप तो अपने घर में बहुत सुकून से बैठे हुए हैं लेकिन ये उनके लिए है जो बेचारे बेर व मददगार हो गए तो आइए हम कुछ और जो यहाँ पर मुकर्रेन हैं जिनमें यूसीज़ इसके भी ज़िम्मेदार यहाँ पर मौजूद हैं तो आइए हम उनसे भी जो है वो बातचीत करते हैं जी जी नाज़िन इस वक्त हमारे साथ यू सी नाइन के ज़िम्मेदार मौजूद हैं जनरल कौंसलर के लिए ये जो है एक नामज़द उम्मीदवार थे तो हम इनसे बात करते हैं कि क्या कहना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को क्या मैसेज होगा इनका पब्लिक के लिए और क्या जोश जज्बा रखते हैं क्या आज़म रखते हैं अल्लामिक वालेकाम भाई आपका नाम मेरा नाम सैयद मुहि बख्तर भाई पहले तो आप बहुत शुक्रिया आपका मैं आपके जज्बे को आपकी कदर करता हूँ जज्बे की कि माशाल्लाह से आपने थिकिंग की सोचा उन लोगों के लिए जो बेरों मददगार हैं और हमारे इमदाद के मुंतजर हैं क्या कहना चाहेंगे क्या मैसेज देना चाहेंगे जी मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि हम लोग ने पाकिस्तान तहरीक इसाफ़ की तरफ से यहाँ पर सैलाब जदगान के लिए कैंप लगाया हुआ है तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे जितने भी आसपास के लोग हैं हमारी सोसाइटीज जितनी भी हैं यहाँ पर आर्किटेक्ट पिंग पाइनियर रूफ़ी इन सबसे मेरी यही एक दरख्वास्त है कि आप हमारे पास कैंप में आएँ और अपने आप जितनी भी आपकी सतात है मदद करने की आप अपनी सतात के हिसाब से हमारी मदद करें ताकि हम आप लोग की ये मदद आगे तक पहुँचा सकें और हम उन तक पहुंचा सकें जो इस इन सब चीज़ों के हकदार हैं अभी जो सैलाब की वजह से बहुत उन बेचारों के घर तक उजड़ चुके हैं वो उनके पास कोई रहने का ठिकाना नहीं है मेरा जैसे कि एक अभी एक मुझे अपने दोस्त मिले थे वो बता रहे थे डेरा गाजी खान से उनका ताल्लुक था तो डेरा गाजी खान में छः छः फिट तक पानी आ चुका है वो बता रहे हैं कि उनके अपनी फ़ादर को रेस्क्यू किया गया था शिप से तो और उनके फ़ादर को रेस्क्यू कराया गया था और बाकी जो बाकी आम रिहायशी हैं वहाँ के जो उनके जो फॉर्म के जो बंदे हैं काफ़ी उन वो बाहर दूर दूर दराज जाके टेंट लगा के रह रहे हैं उनके रहने का कोई बंदोबस्त नहीं है खाने पीने का कोई बंदोबस्त नहीं है तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप लोग आएँ हम लोग की मदद करें ताकि हम ये आप लोग की जितनी भी आप हमें जो कॉन्ट्रीब्यूशन करेंगे हमारे साथ हम ये ज़रूरतमंद तक पहुँचा सकें जदगान तक जजाकल्ला बहुत शुक्रिया नज़न मैं बताना चाहूँगा आपको ये वही सड़क है जहाँ पर जैसे भाई ने भी जिक्र किया कि इस इसी सड़क के ऊपर क्योंकि ब्लॉक एट नाइन और टेन इसको जॉइंट करती है यहाँ पर पिंग, पेटल पाइनियर और ए पी पी दीगर सोसाइटीज़ इसी रोड पे एग्जस्ट करती हैं मैं उनके रहाइशियों को कहूँगा दरख्वास करूँगा कि खुदारा यहाँ पर आएँ और बढ़ चढ़ कर इस काम में अगर आपने एक पानी की बोतल भी दे दी ना तो आपका हिस्सा अल्लाह ताला ने इसमें शामिल इंशाल्लाह कर दिया मजीद मैं यहाँ पर ज़र्रीन है उनसे मैं चाहूँगा कि मैं उनसे भी मैं आपकी बातचीत करवाऊँन हमारे साथ एक और मुकर्र मौजूद है यहाँ पर जो जो ये समझिए ऑर्गेनाइज़र हैं इस कैम्प के और बड़े समाजी रहनुमा जो हैं हमारे इस, इस इलाके के हैं और हर काम में पेश पेश रहते हैं आ, सड़क बनना हो पानी का मसला हो सीवरेज का मसला हो बड़े पेश पेश बड़ी खिदमत हैं इनकी तो आइए इनसे भी बात करते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं अल्लाम वालेकुम अस्सलाम हज़रत आपका नाम मेरा नाम दानिश है दानिश दानिश भाई क्या कहना चाहेंगे इस मौके पर क्या विवर्स को क्या पैगाम देना चाहें? व्यूअर्स को सिर्फ यही पैगाम दे सकते हैं देखें इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ा जो मसला है वो इस वक्त जो एक आफात आफत जो और आफात का टोला जो हमारे मुल्क पर आ गया है जैसे सैलाब की नज़र में इस पर हमारे बहुत सारे मतलब इंटीरियर सिंध में के पी के में जो पंजाब के एरिया और जो बलूचिस्तान है उसमें कोई भी ऐसा कच्चा मकान भी